हेलो गाइस, आरबी टेक में आपका स्वागत है। और आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक फिजेट स्पिनर की अनबॉक्सिंग। इसे हमने अमेजोन से बुक किया है। आइए इसे ओपन करें। फिजेट स्पिनर आजकल बहुत ट्रेंडिंग में है। कहा जाता है कि ये स्ट्रेस रिलीफ करता है। आइए देखते हैं। देखिए, ये कुछ ऐसा दिखता है। इसे हमने अमेजोन से मंगाया है। अमेजोन पे इसकी जो प्राइस है वो 129 रुपीज़ है और शिपिंग चार्ज जो है वो 50 रुपीज़ लगता है। तो टोटल 179 रुपीज़ में हम इसे खरीद सकते हैं। हैंड स्पिनर, स्पिनर ट्राई स्पिनर टॉय ग्रीन, इम्पोर्टेड बाय कुमार टॉयज। और इसकी प्राइसिंग जो दी गई है वो 999 की दी गई है। और देखिए, ये 3 साल से कम के बच्चों के लिए नहीं है, मतलब 3 साल से अबव एज के लिए ये प्रोडक्ट बनाया गया है। मेड इन चाइना है। चलिए आइए इसे ओपन करते हैं। देखिए दोस्तों, ये कुछ ऐसे मिलता है। और ये कहा जाता है कि ये स्ट्रेस रिलीफ करने के काम आता है। बेसिकली ये टॉय इसलिए बनाया गया है ताकि जो लोग ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, अगर वो इसे चलाएंगे तो उनका ज़्यादा फोकस इस पे रहेगा और वो अपना स्ट्रेस जो है, वो टेंशन जो भी है, वो थोड़ा भूल जाएंगे। इसलिए ये कहते हैं ये प्रोडक्ट बनाया गया है। मेरे हिसाब से तो इसका यही लॉजिक है। बाकी इसके अंदर तो मुझे कुछ खास ऐसा लगा नहीं। इसे बस घुमाते रहिए, ये इसी काम के लिए है बस। और इससे आप कुछ नहीं कर सकते। तो आइए बताते हैं कि एक बार इसे घुमाने पे ये कितनी देर तक घूम सकता है। तो देखिए, ये 2 मिनट 15 सेकेंड्स तक ज़्यादा से ज़्यादा घूम सकता है। तो एक बार इसे घुमाने से ये 2 मिनट तो कम से कम घूमेगा ही घूमेगा। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है कि ये इतनी देर तक घूम पा रहा है। मैंने बहुत सारे स्पिनर्स देखे हैं, वो 1 मिनट तक ही घूम पाते हैं ज़्यादातर, पर ये 2 मिनट 15 सेकेंड तक मतलब घूम पा रहा है। तो मेरे हिसाब से 179 रुपीज़ में ये एक अच्छा प्रोडक्ट है, अगर ये इतने टाइम तक घूम पा रहा है तो। वेट इसका 64 ग्राम्स है। अगर आपको इसको ख़रीदना है तो आप इसे अमेजोन से ख़रीद सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको यह अनबॉक्सिंग अच्छी लगी तो कृपया लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए आरबीटेक्स। हम आपके लिए ऐसे ही अलग अलग प्रोडक्ट्स की अनबॉक्सिंग लाते रहेंगे। थैंक यू, धन्यवाद, वंदे मातरम।